हर हर महादेव दोस्तों, हैप्पी सावन। आप सभी को सावन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आशा करती हूँ आप सबका सावन बहुत अच्छा गुजर रहा हो और भोले बाबा की कृपा आप सब पर बनी रहे। हेलो दोस्तों, ओम साई राम। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल लाइफ विद रोशनी में। मौसम चेंज हो रहा है तो अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखिए। वैसे कितना भी ख्याल रख लें, बच्चे जब स्कूल जाते हैं तो कहीं ना कहीं वहाँ से फीवर और खांसी जुकाम लेके ही आते हैं, क्योंकि बच्चों में इन्फेक्शन बहुत जल्दी फैलता है। मेरी बड़ी बेटी को भी जुकाम हो रखा था और उनकी वजह से मुझे भी हो गया है। मुझे भी इस वक्त जुकाम और फीवर दोनों ही चीज़ें हैं। तो आप लोग भी बदलते हुए मौसम में एहतियात बरतिए और सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए। चलिए आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। बच्चे सब जा चुके थे स्कूल, फिर मैं भी नहा धो के तैयार हो गई हूँ और अब पूजा कर रही हूँ। आज गुरुवार भी है तो आज मुझे मंदिर भी जाना है। पहले घर में पूजा कर लूँगी, उसके बाद फिर मंदिर भी जाऊँगी आज। बाबा को स्नान कराने के बाद फिर मैंने बाबा को वस्त्र पहनाए और माला वगैरह पहनाया, बाबा को दीपक लगाया है यहाँ। और ये जो धूपबत्ती मैं जला रही हूँ इसकी स्मेल बहुत अच्छी आती है, लेकिन आज जुकाम होने की वजह से मुझे कोई भी महक नहीं आई, बिल्कुल भी खुशबू नहीं आ रही थी। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि मैंने आज धूपबत्ती भी जलाई है, इतना भयंकर जुकाम हो रखा है। मैंने बाबा की आरती शुरू कर दी है और ये रहे मेरे बाबा। मेरे बाबा का आशीर्वाद आप लोग भी ले लीजिए, आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। और ये रही मेरी माता रानी। बताइएगा मेरी माता रानी और मेरे बाबा आप लोगों को कैसे लगते हैं। आज का मौसम थोड़ा ख़राब हो रखा है, सुबह से ही थोड़ी बहुत बारिश हो रही है। वैसे भी सावन का महीना हो और बारिश ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो वो पता चल रहा है कि सावन लग चुका है, तो हल्की फुल्की बारिश हो रही है सुबह से। और आज तबीयत भी थोड़ी ठीक नहीं थी तो मन तो नहीं था मंदिर जाने का, लेकिन हर गुरुवार जाती हूँ बाबा के दर्शन करने के लिए, इसलिए मंदिर भी हो आई हूँ अब तो। और यहाँ मैं अपने लिए नाश्ता बना रही हूँ। यहाँ मैंने मूंग दाल का चीला बनाया है और उसमें थोड़ी सी पनीर कद्दूकस करके डाली थी। बस यही सिंपल सा नाश्ता था मेरा आज का। जुकाम की वजह से आवाज़ बहुत क्लियर रिकॉर्ड नहीं हो पा रही है, इसके लिए सॉरी। हालांकि मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आप लोगों को मेरी बात और मेरी आवाज़ दोनों समझ में आए। तो आज खाने में बनने जा रहा था दाल, और ये हम लोगों के यहाँ आता है नारी का साग। कहीं कहीं साग में बहुत मिट्टी होती है, लेकिन हमारी तरफ ज़्यादातर साग बहुत साफ़ सुथरा आता है। तो फिर भी मैंने उसको अच्छे से 2-3 बार पानी से धुल के और यहाँ छौंक दिया है और पकने के लिए छोड़ दिया है। हल्का फुल्का हेडेक शुरू हो गया था तो यहाँ मैं आ गई थी रूम में अपने, और फिर मैंने थोड़ी सी विक्स अपने माथे पे भी लगाई और थोड़ी सी गले में भी लगाई, क्योंकि जब ज़्यादा खांसी आने लगती है तो हल्की सी अगर विक्स हम गले में लगा लेते हैं तो थोड़ी सी आराम मिल जाती है। तो मैंने यहाँ पे विक्स थोड़ी बहुत लगाई और थोड़ी देर आराम भी किया। ये क्या हो रहा है? ये क्या था? पहले बाल पोछी करो। अरे लाओ इधर आओ।
आज शयंस आ गए थे स्कूल से और मेरा खाना नहीं बन पाया था, देर हो गई थी थोड़ा खाना बनाने में। तो फिर इनको भी जल्दी से नहला धुला के तैयार किया और यहाँ मैं आ गई हूँ किचन में अब रोटी बनाने के लिए। दाल सब्जी तो बन गई थी, बस रोटी ही बची थी खाली सेकने को। सभी को हल्का फुल्का जुकाम हो रखा था तो मैंने आज चावल बनाए ही नहीं थे, आज सिर्फ रोटी दाल सब्जी ही बनाई थी, क्योंकि कहते हैं थोड़ा सा चावल खाने से भी जुकाम बढ़ जाता है, इसलिए मैंने आज चावल बनाए ही नहीं। फिर हल्की फुल्की बारिश फिर से शुरू हो गई थी, तभी एक सब्जी वाले भैया की आवाज़ आई तो मैंने बाहर जाकर देखा था। तो एक सब्जी वाले भैया आए हुए थे, वो लौकी और तुरई बेच रहे थे। मैंने भी फिर एक लौकी खरीद ली। अब मैं मिल रही हूँ आपको सीधे शाम को। यहाँ शाम को मैं जो दिया लगाती हूँ तुलसी जी में और घर के मेन डोर पे दिया लगाती हूँ, तो बस वही मैं दिया लगाने जा रही हूँ। थोड़ा थोड़ा फीवर चढ़ने लगा था, इस वजह से मैंने फीवर की दवा खाई और 1-1.5 घंटे में सो भी गई थी। इसी बीच छोटी वाली बेटी जब ट्यूशन से आई हैं तो उन्होंने घर आके माइक्रोवेव में ये केक बनाया हुआ है, और जब मैं उठी उसके बाद ये मेरे पास लेके आई हैं और मुझे दिखा रही हैं कि मम्मी देखिए मैंने आपके लिए ये केक बनाया है। बर्थडे होने वाला है, दीदी ने इसीलिए केक बनाया है, दीदी ने केक बनाया है। काटो, बर्थडे करो, चलो काटो काटो। अरे नहीं, हमारे यहाँ जो दूध है वो शाम को आता है, दूध वाले भैया जो हैं वो शाम को दूध लाते हैं। तो यहाँ मैं दूध को उबालने के लिए रख रही हूँ। चिया को चाय बहुत ही पसंद है, लेकिन मैं बच्चों को चाय कम देती हूँ। जाड़ों में तो थोड़ी बहुत दे देती हूँ, लेकिन ऐसे मैं अवॉइड ही करती हूँ बच्चों को चाय देने का। ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि बच्चे दूध पी लें शाम को, लेकिन अगर थोड़ा बहुत जुकाम या खांसी होती है बच्चों को तो मैं चाय दे देती हूँ कि पी लेना चाहिए, उससे थोड़ी सी आराम पड़ जाती है बच्चों के गले में। तो यहाँ और मेरा तो ऐसा है कि जाड़ों में तो मैं चाय पीती हूँ, लेकिन गर्मियों में मेरे मन पे होता है, अगर मेरा मन है तो मैं चाय पीऊँगी और वरना अपने लिए नहीं बनाऊँगी। चाय पीने के बाद फिर होने लगी रात के खाने की तैयारी, और आज रात के खाने में मैं बनाऊंगी कढ़ाई पनीर। तो यहाँ मैं पनीर को कट कर रही हूँ। मेरे यहाँ सभी को कढ़ाई पनीर बहुत ही पसंद है, बच्चों को भी पसंद है और बड़ों को भी पसंद है। यहाँ मैं प्याज कट कर रही हूँ और प्याज को मैं मोटे टुकड़ों में ही काट रही हूँ, क्योंकि अभी ये प्याज मैं पीसूँगी भी। तो यहाँ मैं प्याज जो पीसने वाला है वो मोटे टुकड़ों में काट रही हूँ। साथ ही साथ मैंने प्याज को चौकोर टुकड़ों में भी काट लिया है, और यहाँ मैं टमाटर को भी बड़े बड़े पीसों में कट कर रही हूँ, क्योंकि ये भी प्याज के संग पीसेगा ही, तो इस वजह से इसको भी मैंने मोटे टुकड़ों में ही काटा है। और प्याज और शिमला मिर्च को मैंने चौकोर टुकड़ों में काट के भी रख लिया था।
तेल में मैंने पहले प्याज और शिमला मिर्च को हल्का सा फ्राई कर लिया था और उसके बाद मैंने पनीर को भी फ्राई करने के लिए डाल दिया है। सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई थी। प्याज और शिमला मिर्च को ज़्यादा फ्राई नहीं करते हैं क्योंकि हल्का क्रंच बना रहता है तो खाने में अच्छे लगते हैं वो। और फिर मैंने उसी तेल में प्याज और टमाटर को भी डाल दिया था कि वो भी अच्छे से भुन जाएं। थोड़े से काजू ऐड करने के बाद फिर मैंने नमक डाल दिया है। नमक डालने से प्याज और टमाटर दोनों ही गल जाएंगे और यहाँ ये प्याज और टमाटर दोनों ही गल चुके थे और अच्छे से पक चुके थे। मैंने इन्हें बाहर निकाला और फिर ठंडा करके इन्हें अच्छे से पीस लिया था। मैंने मसालों को अच्छी तरीके से भून दिया है और मसालों को हमें तब तक भूनना चाहिए जब तक कि वो तेल ना छोड़ दे। उसके बाद मैंने शिमला मिर्च, प्याज और पनीर भी मसालों में अच्छी तरीके से डाल के मिला दिया। सबसे लास्ट में मैंने इसमें हल्की सी कसूरी मेथी डाली है। मेरी कढ़ाई पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी थी। फिर मैंने पराठे सेकने शुरू कर दिए और यहाँ प्लेट लग के तैयार हो चुकी है। आप लोग भी आइए और खा के बताइए कि खाना कैसा बना हुआ है। तो दोस्तों, ओम साई राम, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल लाइफ विद रोशनी में। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरे जुकाम भी थोड़ा बहुत बढ़ चुका है, हालांकि दवा खाई थी लेकिन बहुत आराम नहीं मिला है। तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और लाइक कमेंट शेयर करते रहिएगा। कंटिन्यू नाइट। ओम साई राम।